तो गाइस साउंड इफेक्ट कितना इंपॉर्टेंट है, पहले आप ये वीडियो देखें बिना साउंड इफेक्ट के। अब आप ये वाला वीडियो देखें जिसमें हमने साउंड इफेक्ट यूज किया है। तो गाइज आपने देखा साउंड इफेक्ट लगाने से वीडियो में कितना इंप्रूवमेंट आता है। वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाने से ओवरऑल वीडियो इनहेंस हो जाता है। तो गाइज आज के इस वीडियो में बताएंगे आप ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट कहां से ला सकते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, आइए देखते हैं। सबसे पहले गाइज आपको अपने फोन में गूगल को ओपन कर लेना है। अब गाइज आपको सर्च पे क्लिक करना है और लिखना है माई इंस्टेंट्स। तो गाइज इसे सर्च कर लेना है और ये वाला वेबसाइट को ओपन कर लेना है। गाइज इसमें सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट है जो आप लोगों को चाहिए। आपको इसमें से जो अच्छा लगता है उसे इसे क्लिक करके देख सकते हैं। जो पसंद आया उसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके। फिर गाइज आपको यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करना है तो ये डाउनलोड हो जाएगा और आपके फोन में सेव हो जाएगा। और गाइज आप इसे अपने वीडियो में यूज करके अपने वीडियो का क्वालिटी और ज्यादा इनहेंस कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।